वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल एग्जाम टॉपर 5। आज हम कुछ सामाजिक विज्ञान सोशल साइंस के क्वेश्चन लेकर उपस्थित हुए हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, गैरिबाल्डी कौन था? तो गैरिबाल्डी इटली का महान सेना नायक था। दूसरा क्वेश्चन है, इटली की पितृभूमि का पिता किसे कहा जाता है? तो इटली की पितृभूमि का पिता मेत्सिनी एम काबूर को कहा जाता है। फ्रांस में क्रांति कब हुई? तो फ्रांस में क्रांति 1789 ईस्वी को हुई, 1789 ईस्वी को। अगला क्वेश्चन है, जिउसेप्पे मेत्सिनी कौन था? तो जिउसेप्पे मेत्सिनी इटली का एक क्रांतिकारी था। पांचवा क्वेश्चन है, यंग इटली नामक संस्था की स्थापना किसने की? तो यंग इटली नामक संस्था की स्थापना मेत्सिनी ने की। छठा क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। सातवां क्वेश्चन है, यूनानी स्वतंत्रता युद्ध कब आरंभ हुआ? तो यूनानी स्वतंत्रता युद्ध 1821 ईस्वी में आरंभ हुआ। आठवां क्वेश्चन है, फ्रैंकफर्ट संसद कहाँ आयोजित हुई थी? तो आठवां क्वेश्चन का आंसर होगा सेंट पॉल चर्च में, अर्थात फ्रैंकफर्ट संसद सेंट पॉल चर्च में आयोजित हुई थी। नौ क्वेश्चन है, इटली के एकीकरण के प्रमुख व्यक्ति कौन थे? तो इटली के एकीकरण के प्रमुख व्यक्ति जिउसेप्पे मेत्सिनी, काउंट कैमिलो दे काबूर, गैरिबाल्डी थे। सातवां क्वेश्चन हो गया था। इसके बाद 10वां क्वेश्चन, पीडमांट और ऑस्ट्रिया का युद्ध कब हुआ? तो पीडमांट और ऑस्ट्रिया का युद्ध 1862 ईस्वी में हुआ था। 11वां क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन के प्रणेता कौन थे? तो असहयोग आंदोलन के प्रणेता महात्मा गांधी थे। 12वां क्वेश्चन है, गांधी इरविन समझौता कब हुआ? तो गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 को हुआ। 13वां क्वेश्चन है, रॉलेट एक्ट कब पास किया गया? रॉलेट एक्ट 1919 ईस्वी में पास किया गया। असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ? ये 14वां क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ? तो असहयोग आंदोलन 20 अगस्त 1920 ईस्वी को शुरू हुआ। 20 अगस्त 1920 ईस्वी को शुरू हुआ। 15वां क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध कब शुरू हुआ? तो प्रथम विश्व युद्ध 1914 ईस्वी से शुरू हुआ। 16वां क्वेश्चन है, फ्लाइंग शटल का किसने और कब आविष्कार किया? तो फ्लाइंग शटल का आविष्कार जॉन के ने 1733 ईस्वी में किया। वास्को डी गामा जिसने भारत की खोज की थी, वह कब भारत पहुंचा था? तो वास्को डी गामा 1498 ईस्वी को भारत पहुंचा था। 18वां क्वेश्चन, अमेरिका की खोज किसने की? तो अमेरिका की खोज कोलंबस ने की थी। 19वां क्वेश्चन है, मुद्रण की तकनीक सर्वप्रथम किस देश में विकसित हुई? तो मुद्रण की तकनीक सर्वप्रथम चीन देश में विकसित हुई थी। 20वां क्वेश्चन है, डायमंड सूत्र क्या है? तो देखिए, डायमंड सूत्र जो होता है वह जापान की सबसे प्राचीन मुद्रित पुस्तक है। 21वां क्वेश्चन है, कितगावा उतामारो किस देश का प्रसिद्ध चित्रकार था? तो यह प्रसिद्ध चित्रकार था जापान का। वर्नाकुलर एक्ट कब पारित हुआ? तो वर्नाक्यूलर एक्ट 1778 ईस्वी में पारित हुआ। यूरोप में प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार किया था गुटेनबर्ग ने 1448 ईस्वी में। भारत के किस राज्य में काली मृदा पाई जाती है? तो गुजरात राज्य में पाई जाती है। सीढ़ीदार खेती की जाती है उत्तराखंड में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, प्लीज सब्सक्राइब।